So, Chetan, I'll come to you first. Okay, while we're talking about this match, what is your opinion on this match, taking into consideration both bowling and batting? Well, it was a close shave. यही कहेंगे मैच के बारे में क्योंकि it was just one ball that was the difference between the two teams and Suryakumar Yadav. What to say about his knock? I mean, I have personally believed that he should be batting at number three and not at number four. And once again, he showcased to us today why that should be the case. However, there is also one of the all-time greats of T20 cricket, that is Virat Kohli, and he also showed why he still has a role to play in this Indian T20 side for this upcoming T20 World Cup. What an anchoring half century, I would say. Not an attacking half century, not a sedate half century, but somewhere in the middle. Beech ki rahi unki, na zyada attacking, na zyada sedate, na zyada slow, but beech ki rahi, anchoring role khela unhone. लेकिन अगर कोई चिंता की बात है तो वो इंडिया के लिए ये है कि 5 ओवरों में 63 रन्स इन द डेथ. द डेथ बोलिंग हैज बीन अ प्रॉब्लम फॉर इंडिया फ्रॉम द एशिया कप एंड दैट इज नॉट गिविंग एनी कॉन्फिडेंस गोइंग इनटू द वर्ल्ड कप. एब्सोल्युटली. व्हाट डू यू हैव टू से आकाश अबाउट इट? डू यू सेकंड चेतन्स थॉट्स ऑन इंडियाज बोलिंग एंड बैटिंग? आकाश, यू आर ऑन म्यूट. इफ यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ. एम आई ऑडिबल नाउ? Yeah. So I was saying that I don't have any reason to, you know, counter Chetan's statement, because it's a pattern that we have been following since the Asia Cup. We entered the Asia Cup, you know, in the 17th over, 18 runs, 22 runs, 20 runs. So 15 plus runs आखरी के तीन overs में आते रहे हैं. और ये एक आपको अफगानिस्तान वाला मैच अगर हटा देते हैं equation से, if you take that out of the equation, you will see the same pattern has been followed even when we faced Hong Kong, which was almost a dead rubber for us. तो अगर अलार्मिंग बेल तो देखिए एशिया कप में ही था जब हांगकांग जैसी टीम हमारे अगेंस्ट डेथ ओवर्स में इतना रन स्कोर कर सकती है. अब अगर हम उस पैटर्न से, मतलब व्हेन वी आर नॉट गेटिंग रिड ऑफ दैट पैटर्न, देन इट्स अ कंसर्न इन इटसेल्फ. तो गोइंग अहेड, अब ये सीरीज तो जीत गई. लाइक इन द लास्ट कॉन्वर्सेशन चेतन ऑल्सो मेड अ पॉइंट दैट हम बायलैटरल्स में ही, यू नो, झंडे गाड़ रहे हैं. बट गोइंग अवे फ्रॉम दैट, वी आर नथिंग, वी हैव नथिंग. So same situation comes again. Yes, we are happy as Indian cricket fans क्योंकि हमने एक bilateral series आज जीत ली है. अब हम इसी confidence के साथ South Africa के साथ जाएंगे. Me, you and all, we will write about these things कि हाँ confidence है. But ultimately वो एक चीज है जो अभी भी खत्म नहीं हुई है, जो है कि India की death bowling. It is a concern and before boarding that flight to the Australia, India को कुछ ना कुछ, मतलब team management को इस चीज का एक सोल्यूशन खोजना पड़ेगा. अदरवाइज कहीं ऐसा ना हो जाए अगेन विल बी सेइंग दैट हम ऑस्ट्रेलिया तो पहुंच गए बट नाउ इट्स टू लेट टू डिस्कस दिस थिंग्स. Absolutely. And here's a picture of all the bowlers, you know. And Chetan, I want to know from you, who is the actual death bowler according to you? Because we have seen Bhuvi leaking runs. Then we have seen Harshal Patel also. Who is that bowler? We are asking these questions time and again. But who is that bowler? So, Ramya, I think it's a little too late to ask that question because the World Cup is what? Ek mahina bhi nahi rahe gaya World Cup ko. By this time next month, India would have already played their first match in the World Cup. So, it's less than 3 weeks to go. We just have three matches remaining now. Three T20 matches remaining before the World Cup. So, you have to go with what you have picked. Jasprit Bumrah aapne pick kiye hain, and of course, he is a tremendous death bowler. Abhi, maybe he's not in that rhythm. He's coming back from injury. He's not played a lot of cricket since the IPL. So, okay, koi baat nahi. Let him build his fitness. The worrying point is Harshal Patel. Wo bhi injury se wapas aa rahe hain. To aapke do death bowlers ho gaye hain jo injury se wapas aa rahe hain, jinki rhythm nahi hai. Aapke ek teesre death bowler hain, Bhuvneshwar Kumar, jo mujhe nahi lagta unko 15th over ke baad bowling karani chahiye. उनके तीन या चार ओवर जो भी हैं आपको 15th ओवर तक फिनिश करने हैं एंड दिस इज बिकमिंग अ प्रॉब्लम. यू हैव जसप्रीत, यू हैव हर्षल. अगर आप उनको डेथ के लिए रोक रहे हैं तो आपके पास पावर प्ले में नहीं है ओवर्स कराने के लिए, क्योंकि आप भुवनेश्वर को ज्यादा ओवर नहीं दे सकते. आप अर्शदीप को खिलाएंगे तो आपके पास एक्सपीरियंस की कमी है. सो अगेन द क्वेश्चन हैज टू बी आस्क्ड फ्रॉम द टीम मैनेजमेंट, फ्रॉम द सेलेक्टर्स, कि आपने क्या किया है. एडवर्टाइजमेंट आ रही थी उमरान मलिक की और मैच के दौरान, और मैं देख देख के यही सोच रहा था ये कहाँ गया बंदा. ये आयरलैंड में इतने शोर के साथ खेला, टीम में रहा इंग्लैंड सीरीज के लिए, फिर उसके बाद कहाँ गया. मतलब
जो भी हुआ है पिछले 8-10 महीने में, ये सवाल मेरे ख्याल से जब वर्ल्ड कप से एग्जिट हो जाएगा ना, और मैं इसलिए एग्जिट बोल रहा हूँ क्योंकि नहीं मुझे जीतते हुए दिखाई दे रही है टीम, जब एग्जिट हो जाएगा तब ये सवाल हम दोबारा पूछेंगे सेलेक्टर्स से, पूछना चाहिए कि आपका डेथ बॉलर आखिरकार है कौन? आपने पिछले 12 महीनों में, 12 महीने लगभग हो ही जाएंगे अगले महीने जब हमारा पिछला वर्ल्ड कप एग्जिट हुआ था, अगले एग्जिट से पहले वाला, राइट? एंड सिंस देन, उसके बाद से जो भी सीरीज रही है, हम ट्राई, मतलब ये हिट एंड ट्रायल मेथड बहुत जोर शोर से आजमाए हैं। कभी वेंकटेश अय्यर हमारा वो की फैक्टर होता है, कभी हम उमरान मलिक को की फैक्टर बोल के एक एक्स फैक्टर लेके आयरलैंड में उसका डेब्यू करा देते हैं, और अल्टीमेटली जब हम एक वो ये है ना, वो 15 लोगों को छाटने की बात आती है, जब वो दोनों तो छोड़िए, ईशान किशन भी उसमें नहीं होते हैं, खैर वो अलग बात हो जाती है। तो माई पॉइंट इज, आई मीन आई एम जस्ट स्पीकिंग अबाउट द सिलेक्शन दैट द सिलेक्टर्स हैव मेड, एंड नाउ इट्स अ डिलेमा कि अब करे तो करे क्या। अब जैसा कि चेतन ने बोला कि हमारे पास अर्शदीप नहीं था, हम कहने के लिए तो ये कह सकते हैं कि यस, अर्शदीप हैज अ वेरी गुड यू नो फिगर्स इन द डेथ बॉलिंग, लेकिन उनका एक्सपीरियंस क्या है? फिर बात वही आ जाती है कि अब टीम मैनेजमेंट के पास ज्यादा कुछ करने के लिए है नहीं, जो टीम सिलेक्ट हो चुकी है, नाउ दे हैव टू पिक द बेस्ट आउट ऑफ हिम। एंड ज्यादा से ज्यादा, चूंकि चेतन ने एग्जिट की बात कही थी, मैं बस यही कहूंगा कि अब वो जोगिंदर शर्मा वाली बात हम रिकॉल कर सकते हैं, जस्ट टू यू नो हम खुद को दिलासा देने के लिए, दैट्स इट।